अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद जवाद वराइच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जवाद वराइच और ये मेरा व्लॉगिंग चैनल है। गर्मी दिन ब दिन बढ़ रही है। रमज़ान रोज़े गर्मी में थोड़ा सा मुश्किल हो जाते हैं रखना, अगर आपको साथ में गंदम की कटाई भी करना पड़ जाए। हाँ, हिम्मत तो अल्लाह ताला देता ही है, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर हो जाता है। तो यही सीन कुछ बना हुआ है। बाहर गंदम पक के तैयार हो चुकी है, बेहतरीन तैयार हो चुकी है। कुछ ज़मीन मैंने अपने पास भी रखी हुई है जिस पे मैंने गंदम की जो बिजाई की, मैंने ब्लॉग भी डाला हुआ उस पर, उसके बारे में। और गंदम के बारे में दो से तीन मेरे हेल में मैंने ब्लॉग डाले हुए हैं उसकी बिजाई का। और एक स्प्रे था और एक स्प्रे जो हमने करवाई थी जड़ी बूटियों के लिए। और अब वक्त हुआ चाहता है उसकी कटाई का। तो कटाई रमज़ान में, पिछली बार रमज़ान में थी, पिछली बार मेरे साथ थे जहाँ साहब थे मेरे बड़े भाई, लेकिन इस दफ़ा वो दुबई में। तो और मैं हूँ अकेला बिल्कुल, तो मैंने अकेले ही एक कटाई करनी है सारी। ये 1.5 कनाल का एक रकबा था छोटा सा, ये भी अलग से काश्त किया हुआ था। और एक 4 कनाल का रकबा वो दूसरी साइड पर वो भी मैंने काश्त किया हुआ था। तो इतनी गर्मी में बहुत सख्त धूप है, अभी बहुत ज़्यादा सख्त धूप है। और इतनी गर्मी में ये काटना, ये गन्नम की कटाई करना, रोज़ा रख बंदा थोड़ा सा परेशान हो जाता है ये सोच के। तो बहुत मुश्किल टास्क लगता है, लेकिन क्या करें, पूरे साल का जो एक अनाज है वो इकट्ठा करना होता है। 6-7 महीने की मेहनत के बाद ये फल लेने का जो वक्त है, अगर उसमें हिम्मत आ जाएंगे तो फिर कैसे चलेगा। तो अभी फल पूरी इतनी मेहनत का फल लेना इतना आसान नहीं है। लेकिन ये तो मैंने हाथ से कटाई कर ली इसकी, ठीक है। लेकिन जो दूसरी साइड पे है 4 कनाल की, वो मेरे ख्याल में वो एक रैपर मशीन है, ठीक है। और रैपर से ही कटाई कराएंगे। तो रैपर से मैंने टाइम दिया हुआ था, लेकिन सीज़न चल रहा है जैसे कटाई का, तो फिर रैपर वाले भी बंदे को टाइम तो दे देते हैं, लेकिन शायद वो टाइम पे पहुंच नहीं पाते, या फिर इनकार नहीं करते कि हम चलो जब टाइम मिला, जब वक्त मिला तो उनको कटाई कर देंगे। लेकिन टाइम दिया हुआ था, लेकिन रैपर वाला नहीं पहुंच सका वहाँ पर अभी तक। तो मैं दिखाता हूँ पहले। अब जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, उन्होंने तो देखा हुआ एरिया वाला, वो ज़मीन का टुकड़ा देखा हुआ जहाँ पर मैंने गन्नम की काश्त की हुई है। लेकिन अभी फिर से मैं जाता हूँ और सिचुएशन देखता हूँ क्या सिचुएशन है, तो देखते हैं फिर। और अभी पहुँचा हूँ मैं दूसरी साइड पर। तो ये रहा, ये देख रहे हैं, सिर्फ यही रह गया। ये भी काट चुका है और वो भी काट चुका है, दोनों काट चुके हैं। और अभी रैपर आएगा तो इंशाल्लाह रैपर से इसकी कटाई वगैरह कराऊँगा मैं। बच्चे देख रहे हैं कि क्या रहा है, सीन क्या चल रहा है। तो बच्चों को क्या पता है कि बस गंदम की कटाई का मामला चल रहे हैं, गंदम की कटाई के कुछ सीन चल रहे हैं। तो अभी आएगा इंशाल्लाह रैपर वाला, टाइम दिया हुआ उसने, कॉल किया, कॉल पर बात हुई है। लेकिन कॉल पे तो बता देते हैं यार आ रहा हूँ, ये थोड़ी सी रह गई है, ये है वो, लेकिन अभी तक आ नहीं रहा। देखते हैं, आज नहीं तो कल इंशाल्लाह इसकी एक बार कटाई होगी, तो फिर इसके इस तरह की गड्डियाँ बांधेंगे जैसी ये बनी हुई हैं, और एक जगह इकट्ठी करेंगे, और एक जगह इकट्ठी करके उसको थ्रेशर करके भूसा अलग, दाने घर पे ले जाएंगे, और भूसा बाद में वो भी घर ले जाएंगे। तो देखते रहिए क्या होता है क्या नहीं होता। तो बहुत मुश्किलों के साथ, बहुत तरलों के साथ, बहुत मेहनतों के साथ रैपर मिल ही नहीं रहा था। तो रैपर मिला अभी, तो वो भी ठेकेदार अफजल
मैं तो रैपर ढूंढ रहा था काफ़ी दिनों से, बहुत रैपर वालों ने मुझे मतलब नारा भी लगाया कि आ जाते हैं, लेकिन ज़ाहिर सी बात है मौसम है कुछ ऐसा बना हुआ है कि हर बंदे का दिल करता है कि हमारी जो गंदम है वो सबसे पहले घर जाए। तो रैपर भी साथ ज़ाहिर सी बात है जो नज़दीक का एरिया है वो पहले कवर करने की कोशिश करते हैं और दूर बाद में जाते हैं। तो कुछ सीन कुछ ऐसा ही बना हुआ था कि बहुत दिनों से रैपर का वेट कर रहा था, लेकिन रैपर मिल नहीं रहा था। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रैपर मिल गया, वो लगा हुआ है। तो सुबह इंशाअल्लाह फिर रोज़ा रख के तो सुबह आगे इसको इकट्ठा कर लूँगा और कोशिश यही होगी कि कल थ्रेशर मिल जाए तो कल ही इसको थ्रेशर भी कर लिया जाए। तो एटलीस्ट हमने उस दिन रैपर से गंदम कुटवा के हमने वो उसको थ्रेशर भी कर लिया और दूसरी साइड पे थ्रेशर हो रहा है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दूसरी साइड पे थ्रेशर हो रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मैंने एक बात साहब ने और 2-3 बंदे और थे जिन्होंने ये इसको थ्रेशर किया और अभी इस साइड पे थ्रेशर हो रहा है, वो भी आपको इतनी मेहनत के बाद, इतने जरूरत के बाद घर पे आ चुके हैं, कुछ अनाज दाने घर पे आ चुके हैं और अभी ये काफ़ी नहीं होंगे पूरे साल के लिए, थोड़े खरीदने पड़ेंगे तो वो भी इंशाल्लाह खरीदेंगे हम। और आज का व्लॉग यहीं तक का था। तो अपना ख्याल रखिए, अपने ज़्यादा उन लोगों का जिनका कोई नहीं रखता। तो अल्लाह हाफिज़।